हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल आरएफ फार्मेसी ज्ञान में। आज हम ऐसी टैबलेट के बारे में बात करेंगे जिसका प्रयोग बहती नाक, आँख से पानी आना, छींकने, खुजली, सूजन आदि में किया जाता है, जिसका नाम है मीनोलास्ट एफएक्स टैबलेट, जिसमें मोंटेलिकास्ट 10 mg और फेक्सोफेनाडिन 120 mg में होता है। ये टैबलेट अन्य पॉपुलर नाम से भी जानी जाती है, जिसके नाम है अलेग्रा एम टैबलेट, हिस्टाकैंड एम टैबलेट, मॉन्टेयर एफएक्स। ये कुछ प्रमुख नाम हैं। अगर इस टैबलेट की प्राइस की बात करें कि कितने रुपए में मेडिकल पर मिल जाती है, तो जो इनके ब्रांड हैं इनके प्राइस में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। अगर प्रति टैबलेट की बारे में बात करें तो ये टैबलेट 10 रुपये से 20 रुपये तक की मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, आइए अब इस टैबलेट के उपयोग, डोज और साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इस टैबलेट के उपयोग के बारे में। मीनोलास्ट एफएक्स टैबलेट में मोंटेलिकास्ट एक ल्यूकोट्राईन इनहिबिटर है और फेक्सोफेनाडिन एक एंटी एलर्जिक है, जो साथ मिलकर काम करते हैं। जो जुकाम, दमा, सांस की मौसमी तकलीफ एवं खुजली जैसी समस्या में आराम दिलाता है, जैसे सीजनल अस्थमा, एलर्जिक अस्थमा, ब्रीथिंग प्रॉब्लम, जुकाम, स्किन प्रॉब्लम, इचिंग प्रॉब्लम, स्वेलिंग और ड्राई कफ जैसी समस्या में इस टैबलेट को यूज करते हैं। सो फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट की डोज के बारे में। इस टैबलेट की जो कॉमन डोज है वो दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं डॉक्टर, खाने से पहले या खाने के बाद। वैसे तो इस टैबलेट को रात में लेनी चाहिए ताकि नींद ना आने की समस्या में आराम से आ सके। अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, इसमें जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट है वो है सिर में दर्द होना, हार्ट रेट का तेज होना, डायरिया होना, ये आदि लक्षण दिखाई पड़ते हैं। इसी के साथ साथ इस वीडियो को करते हैं अंत और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। साथ ही चैनल पर जो नए लोग हैं वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।